तो यह है दोस्तों रोहिड़ा का क्षेत्र और बहुत ही शानदार दृश्य है यहाँ के। ये रोहिड़ा क्षेत्र आता है गैरसैंण के अंतर्गत और इस गांव का मुझे एग्जैक्ट नाम पता नहीं है, पर मैं ये बता सकता हूँ कि ये रोहिड़ा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। बहुत ही सुंदर दृश्य है दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे।